बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, टुडे विल स्टार्ट 21st लेक्चर ऑफ वायरलेस नेटवर्क कोर्स। इन टुडेस लेक्चर वी विल डिस्कस सम पार्ट्स ऑफ वाइड बैंड CDMA सिस्टम। दिस सिस्टम इज आल्सो नोन एज UMTS सिस्टम। सो इन द इंट्रोडक्शन ऑफ वाइड बैंड CDMA वी विल एक्सप्लेन दैट व्हाई दिस वाइड बैंड CDMA इज आल्सो नोन एज UMTS सिस्टम। इन टुडेस लेक्चर फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल रिव्यू द प्रीवियस लेक्चर व्हिच वाज अबाउट एज सिस्टम, and then we will start today's lecture, which is a UMTS system. We will first introduce UMTS system, some fundamental concepts of UMTS system, and the differences between UMTS system and GSM system. And then we will explain different service classes in UMTS system, because UMTS systems are basically inspired by higher data rates. They are based on packet switching technique, so that's why this system has defined different quality of service parameters in order to support multimedia applications or other different kind of applications. So we will see these different service classes, and then we will discuss about UMTS, terrestrial radio access network architecture, or UTRN architecture. What are the components of UTRN architecture? So what are the functions of each of the components of the UTRN architecture? So we will look at the architecture then. After that, we will explain radio interface protocol architecture. What are the protocols used in UMTS system? And then protocol models for UTRN system. What is the model of the protocol? What are the model of UTRN system? Basically divided into two different planes. One is user plane, the other one is control plane. So we will see the functionalities, what is performed at the user plane side and what is performed at the control plane side. So we will see this model. And then logical channels, what are the channels used in wideband CDMA system and what are the functions of those channels. So basically the channels are not much different from previous systems, they are almost same. So we will just want, for the sake of the knowledge of about UMTS system, we will just introduce these channels. Now in previous lecture we started from wash codes. Wash codes are basically used in CDMA systems, because CDMA system is basically using spread spectrum technique. For spread spectrum, we are going to spread the narrow band signal or data signal into a wide band spectrum. So by spreading, this technique means that we will use some coding techniques in order to spread a narrow band signal into wide band signal. IS-95 systems are basically based on codeine multiplexes. In that technique, each user assigned a different code, and then by using that code we spread the actual signal into a wide band spectrum. So that's why we have to obtain these codes. So these codes has a property that they should have low correlation, low autocorrelation and low cross correlation. In order to achieve such a property, we use wash codes. And then we have seen that how do we achieve these wash codes. In wash codes, since in IS-95 system, in one cell we have different 64 channels, and for those 64 channels we need to have 64 different wash codes. So it means that we need to form a 64 by 64 wash matrix. So we start from first 2 by 2 square matrix, and then we recursively go up to 64 by 64 wash matrix. In 2 by 2 square matrix, the last column and last row of this matrix will be inverse of the other elements of the matrix. So for example, if all the other elements are 1s, then this last element, which is last column and last row, or element at 2 by 2 position, will be minus 1. So in that way, we apply the same procedure, and going from 4 by 4 and then 8 by 8 up till 64 by 64 wash matrix. So once we have achieved this 64 by 64 wash matrix, and then each column of the matrix will be a different code for each different user. So in that way we will achieve 64 different codes. And then we said what are the number of reverse link channels in IS-95 channels, in IS-95 system. In IS-95 we have basically 94 channels, and out of those 94 channels we use 32 channels as access channels and the remaining 62 as traffic channels. The purpose of these 32 access channels is that in order to respond to the paging request or in order to initiate a call from the users, so we use these 32 access channels.
or sometimes these channels are also used for the reliability purposes. And the remaining 62 channels are used for the traffic purposes. So we can send data on these 62 channels while the 32 access channels are used for call initiation and response to the paging request. Then we started edge system, and what are the differences between the edge system and GPR system. The important difference between edge and GPR system is that in edge we have changed the modulation technique, which is octagonal phase shift keying, while in GPR system the modulation technique was GMSK or Gaussian minimum shift keying. So in that modulation technique each symbol was representing only one bit. However, in 8PSK system each modulation symbol represents a 3 different bits. So it means that we have achieved a 3 times higher data rate in edge system, which was the aim of the system. So in GPR system the data rate was still low, so in order to achieve a higher rate with packet switching system, so we have basically changed the modulation technique in order to achieve higher data rate. So for this technique, for this change, we'll have to change some sort of hardware at the base station and some software application at some other component. So we have seen that these application will be at the base station, at the SGSN, at some other nodes that we have shown in the last lecture. Now in edge system, basically we have defined 9 different modulation and coding schemes, which are MCS 1 to MCS 9. The MCS 1, the lowest modulation coding scheme, provides you low data rate, which is 8.8 kilobits per second, while the highest coding scheme, which is MCS 9, it provides you 59.2 kilobits per second. The important difference is that we are not providing redundancy in the highest coding scheme. Or you can say that the modulation rate or the data rate is basically, the error coding rate is basically 1. It means that there is no coding bits in the actual data. So we send only the original data, so that's why there is no overhead for the protection of the block. So we try to achieve higher throughput by starting at the highest possible coding scheme. And once we have started with that, if the propagation conditions are not friendly, if we are not able to achieve maximum throughput at that code scheme, it means that there are some retransmission requests from the receiver side. Then we go to the lowest, towards the lower coding scheme, which can be MCS 8, and if we are not able to provide throughput at MCS 8, it means that the propagation conditions are not friendly and we have a lot of retransmission requests, then we can lower down the coding scheme, which can be MCS 9. So in these 9 different coding schemes, we have the first 1 to 4 coding scheme use GMSK, while from 5 to 9 coding scheme use octagonal phase shift keying. Now once we have defined these different coding schemes, then we need to have some link adaptation algorithm which will adopt among these coding schemes. So in like GPR system, we do have basically this link adaptation algorithm. However, in that we did not have incremental redundancy. So this is a new concept in edge system. It means that we start from the highest possible data rate or highest possible coding scheme, and then we basically incrementally redundant the data, the check bits in the block. So that's why it is set as incremental redundancy. So link adaptation algorithm basically use bit error probability in order to measure the propagation condition or the channel condition, and then accordingly it changes from different coding scheme. Another important difference between GPR system and edge system is that in GPR system, once we had transmitted one block towards the receiver and there was error in that frame, in that block, and the receiver has requested the retransmission of that block, then in GPR system we will have to use the same coding scheme for retransmission of that block. So it means that we cannot switch in between different coding schemes in the retransmission or reception failures. However, in edge system it provides you this flexibility to switch between different coding schemes on retransmission. So for example, we start the first packet at MCS 9, and if there is a retransmission request, we can switch to MCS 8 with some sort of error protection bits, and if still we have retransmission request for this block, then we can again reduce the coding scheme
which will be MCS7, and so it means that we are incrementally redundancy providing you redundancy in the data bits in the block. So in this way, edge system tries to provide you highest possible throughput. If this is not the case, then it goes down gradually towards the possible achieved throughput. So now, if the edge system is going to provide you higher throughput, then there are some side effects of these higher data rates. So with 8 PSK, the system sensitivity has been decreased. While this was not the case in GPIO system, because the Gaussian minimum shift keying modulation scheme is more robust than 8 PSK, and due to this robustness, the system planning will not need to be changed. However, in this case, GPIO system, we will have to change some capacity planning or some network planning. So that's why it has little bit increased the complexity in the system. The capacity planning in edge system is that it uses basically 1/3 reuse pattern. Ideally, in GPIO system, while in the GPIO system, we had 1/7 reuse pattern. However, in this case, we are going to use 1/3 reuse pattern. And another important difference is that between base station and base station controller, there is ABIS interface, and which has maximum data rate of 16 kilobits per second. Now, this is a static interface in a GPIO system, while in edge system, this is not the case, because GPIO system needs to provide you higher data rate, which is about 59.2 kilobits, and this is not supported with that static interface. So, in order to overcome this problem, edge system has basically defined a new concept of dynamic ABIS pool. In dynamic ABIS pool, we reserve some channel in order to support higher data rate. So those lot of channels are known as dynamic ABIS pool channels. So if we have a higher data request, then we can allocate a channel according to data requirement from these dynamical ABIS pools channels. So the actual channel, which is allocated from the static channels, is called as master channel, while the other allocated channel from this dynamic ABIS pool are called as slave channels. So this master channel will basically control the allocation of these channels. So this was all about edge system. So edge system is basically an evolution part towards the third generation system, because third generation deployment has been delayed. So due to this delayed deployment, so the GPIO system was basically enhanced in order to provide you higher data rate. And other important difference is that in edge system, basically in release 2000, it has started to support voice over IP traffic. So now we'll start UMD system, which are universal mobile telecommunication system. So UMD system are also known as wideband CDMA system. So why we say them as wideband system? So initially, International Telecommunication System started a campaign to provide a third generation system. So this system was aimed to be an integration of all the existing system. So basically, third generation system mein ye aim rakha gaya ke jitne bhi previous system hai, let's say GSM system hai, IS-95 hai, to inko jo hai wo support kiya jaye. Lekin kyunki IS-95 ya CDMA system jo hai wo unke apne design parameters, jabki GSM system ke apne parameters se, तो GSM के बाद इसके लिए जो हमने डिफरेंट जो थर्ड जनरेशन एवोल्यूशन थी वो वाइडबैंड CDMA सिस्टम जो है वो प्रपोज की गई. और इसके लिए जो इंटरनेशनल टेलीकमिशन ने जो प्रोजेक्ट फॉर्म किया, एक ग्रुप फॉर्म किया, जिसको जो टास्क ये दिया गया कि एक ऐसा सिस्टम बनाया जो कि इन तमाम सिस्टम को सपोर्ट करे, तो उस ग्रुप को जो है थर्ड जनरेशन पार्टनरशिप प्रोजेक्ट कहते हैं, 3GPP प्रोजेक्ट. सो 3GPP सिस्टम 3GPP प्रोजेक्ट जो है ये स्टार्ट हुआ. तो इसके लिए जो GSM के जो डेवलपर्स है उन्होंने जो एक सिस्टम जो है वो डिजाइन किया, वो वाइडबैंड CDMA सिस्टम था. उसकी जो एवोल्यूशन थी वो वाइडबैंड CDMA सिस्टम था, जो कि यूरोपियन टेलीकम्युनिकेशन सिस्टम की तरफ से जो स्टैंडर्ड जो अप्रूव किया गया. और ये सिस्टम जब प्रेजेंट किया गया तो ये सिस्टम जो है ITU ने जो है उसको एक्सेप्ट कर लिया, जबकि IS-95 के लिए सिस्टम एक्सेप्टेबल नहीं था. तो उसके लिए जी एक और जो है वो प्रोजेक्ट फॉर्म किया गया, जिसको थर्ड जनरेशन पार्टनरशिप प्रोजेक्ट 2 के नाम से, 3GPP2 के नाम से. तो 3GPP प्रोजेक्ट पार्टनरशिप 2 ने जो है वो जो एक नया सिस्टम जो है वो डेवलप किया, जो स्पेसिफाई किया वो एस CDMA 2000, जो कि IS-95 की बेसिकली जो एवोल्यूशन थी फॉर थर्ड जनरेशन.
तो ये जो वाइड बैंड सिटी सिस्टम था इसको जो है वो एज यूएमटी सिस्टम के तौर पे जो है वो इसको जो कंसिडर किया गया। तो बेसिकली जो है वो यूएमटी सिस्टम और वाइड बैंड सिस्टम एक ही सिस्टम है। तो यूएमटी सिस्टम जो है बेसिकली इट हैज प्रीडोमिनेंस ऑफ डेटा ट्रैफिक अनलाइक द जीएसएम नेटवर्क विच हैज वॉइस ट्रैफिक। तो जीएसएम सिस्टम में जो मेनली ट्रैफिक थी वो वॉइस ट्रैफिक थी, जबकि जो वाइड बैंड सिटी में यूएमटी सिस्टम है बेसिकली इनमें जो है वो ये प्रीडोमिनेंट ट्रैफिक जो है आपकी डेटा ट्रैफिक है। और इसमें जो है वो ये जो बेसिकली सिस्टम है ये प्रीवियस जितने भी सिस्टम में एज है या जीपीआरएस है या जीएसएम सिस्टम है इन तमाम सिस्टम को जो है सपोर्ट करते हैं और उनमें डेटा रेट जो है उनमें से मच हायर देन द प्रीवियस सिस्टम। सो 3G नेटवर्क बेसिकली जो है वो सर्व डिफरेंट पर्पज बाय चेंजिंग फ्रॉम द प्रीवियस नेटवर्क। तो इसमें जो प्रीवियस नेटवर्क से इसमें जो चेंजेस जो है ऑब्जर्व की गई, इसमें सबसे पहली चेंज ये थी कि इसमें जो डेटा रेट था वो 384 किलोबिट्स पर सेकेंड जिसमें सेट किया गया। और दूसरा जो इम्पोर्टेंट डिफरेंस वाइड बैंड सिटी में था कि इसमें जो इंटरनेटवर्क के इंटर ऑपरेटर जो हैंड ओवर है उसको जो एफिशिएंट जो है वो बनाया गया, यानी कि इसमें जो हैंड ओवर टेक्निक है उसके लिए एल्गोरिथम यूज किए गए वो बेसिकली जो है वो फॉर एग्जांपल अगर आप जीएसएम से यूएमटीएस या यूएमटीएस से जीएसएम सिस्टम के स्विच करते हैं इसमें जो वो मूव करते हैं तो उसके लिए जो हैंड ओवर आपकी रिक्वायरमेंट है वो इसमें जो एफिशिएंट जो है वो टेक्निक इसमें यूज। तीसरा डिफरेंस ये था कि दे हैव एबिलिटी टू डिलीवर एट रिक्वेस्टेड बैंडविड्थ, कि इसमें यूजर की जो रिक्वेस्टेड बैंडविड्थ है उस बैंडविड्थ को जो है ये सपोर्ट कर सकते हैं, यानी कि वंस द यूजर हैज नेगोशिएटेड इट्स बैंडविड्थ रिक्वायरमेंट तो सिस्टम जो है उस रिक्वेस्टेड बैंडविड्थ को जो है हमेशा जो है वो डेटा पे सेंड करेगा। और दूसरा ये था कि इन एबिलिटी टू डिलीवर डिफरेंट सर्विस विद द रिक्वायर्ड क्वालिटी ऑफ सर्विस। इसमें हम देखेंगे यूनिटी सिस्टम जो है बेसिकली इसमें डिफरेंट सर्विस क्लासेस हमने डिफाइन की है, डिफरेंट प्रोफाइल डिफाइन की गई है, तो वो जो प्रोफाइल में जो क्वालिटी ऑफ सर्विस जो है वो जो स्पेसिफाई की गई है वो यूजर जो है वो अकॉर्डिंग दो क्वालिटी ऑफ सर्विस जो है वो अपनी स्पेसिफिकेशन प्रोवाइड करता है और फिर उसके हिसाब से सिस्टम जो है आपको वो क्वालिटी ऑफ सर्विस को जो है वो इंश्योर करता है। अब वाइड बैंड सिस्टम के रेडियो फंडामेंटल्स में इसमें क्या डिफरेंस है प्रीवियस जो नेटवर्क्स हैं और इसमें जो है, इसमें सबसे पहला जो इम्पोर्टेंट डिफरेंस है वो ये है कि 3G का जो एयर इंटरफेस वाइड बैंड सिस्टम स्पेसिफाई की इसमें जो सिस्टम मल्टीपल एक्सेस टेक्निक यूज की गई है वो CDMA टेक्निक है, यानी कि TDMA टेक्निक नहीं यूज की गई या FDMA टेक्निक या GSMA लेट से जो है वो एक हाइब्रिड टेक्निक यूज TDMA प्लस FDMA उसकी बजाय इसमें जो है वो मल्टीपल एक्सेस टेक्निक जो है वो CDMA टेक्निक है लाइक IS-95 सिस्टम। और इसमें जो चैनल बैंडविड्थ है वो 5 MHz स्पेसिफाई की गई है, जबकि GSM में या एच सिस्टम है GPRS सिस्टम में जो चैनल बैंडविड्थ है वो 200 KHz है। और दूसरा जो डिफरेंस है इसमें जो पैकेट डाटा शेड्यूलिंग है वो लोड बेस्ड है, जबकि जो प्रीवियस सिस्टम है उनमें जो है वो टाइम स्लॉट बेस्ड जो है वो पैकेट शेड्यूलिंग है, यानी कि जब टाइम स्लॉट जिस यूजर के स्पेसिफाई किया गया अपनी ही टाइम स्लॉट में जो है वो डाटा को जो सेंड कर सकता है, यानी कि वो टाइम स्लॉट बेस्ड शेड्यूलिंग है, जबकि इसमें जो है वो लोड बेस्ड के जैसा यूजर का जो है हमने ट्रैफिक प्रायोरिटी सेट किए हैं उसी हिसाब से यूजर का डाटा जो है वो उसको शेड्यूल किया जाएगा। और इसमें जो रियूज पैटर्न जो है थ्योरेटिकली हम कहते हैं इसमें जो फ्रिक्वेंसी चैनल है वो या इसमें रियूज पैटर्न है वो 1 है, यानी कि तमाम सेल्स में सेम फ्रिक्वेंसी हम यूज कर सकते हैं। जैसे कि हम IS-95 में भी बताया उसमें चूंकि यूजर की जो सेपरेशन है वो कोर्स के हिसाब से है, यानी कि हर यूजर का डिफरेंट कोड असाइन करते हैं और बाय यूजिंग दैट डिफरेंट कोड यूजर जो है वो सेम फ्रिक्वेंसी को जो है वो यूज एक्सेस कर सकते हैं। तो इसीलिए हम कहते हैं कि इसमें जो आइडली जो फ्रिक्वेंसी रियूज पैटर्न है वो 1 है, लेकिन चूंकि डिफरेंट इश्यूज की वजह से लेट्स से नियर फार प्रॉब्लम्स और जो डिफरेंट लेट्स से क्रॉस कोरिलेशन, जरूरी नहीं कि आप जो है परफेक्ट जो है वो क्रॉस कोरिलेशन कोर्स जो है वो आप लो क्रॉस कोरिलेशन या लो ऑटो कोरिलेशन कोर्स जो है जो कि ऑर्थोगोनल कोर्स होते हैं उनको अचीव कर सके, तो उसकी वजह से हम ये कहते हैं कि इसमें जो है वो आइडली तो इसमें रियूज पैटर्न 1 है लेकिन प्रैक्टिकली ये पॉसिबल नहीं है। और दूसरा एक इसमें क्वालिटी कंट्रोल को जो है वो क्वालिटी कंट्रोल को इंश्योर करने के लिए इसमें जो एक डिफरेंट जो मॉड्यूल जो है वो इंट्रोड्यूस कराया गया वो है RRM यानी कि रेडियो रिसोर्स मैनेजमेंट प्रोटोकॉल। तो इसमें जो कि Layer 3 पे ऑपरेट होते हैं, अगर हम इसको जो OSI मॉडल के हिसाब से देखें तो OSI मॉडल में जो Layer 3 है उस पर जो है रेडियो रिसोर्स मैनेजमेंट प्रोटोकॉल इंप्लीमेंट किया गया है, जिसका काम यह है कि जो रेडियो एक्सेस है यूजर के दरमियान उसको जो है वो कंट्रोल किया जा सके, जो कि इन कंप्लायंस विद द रिक्वायर्ड क्वालिटी ऑफ सर्विस ऑफ द यूजर्स।
जबकि जीएसएम सिस्टम में जो है वो क्वालिटी को कंट्रोल करने के लिए बेसिकली हमें फ्रिक्वेंसी प्लानिंग की जरूरत पड़ती थी कि एक सेल में जब कितने जो क्लस्टर्स, एक क्लस्टर में कितने सेल्स हो सकते हैं, चाहे जो इंटर क्लस्टर इंटरफेरेंस या को चैनल या एडजेसेंट इंटरफेरेंस, उनको कंट्रोल किया जा सके और इंटरफेरेंस को कंट्रोल करके बेसिकली हम क्वालिटी को अचीव करते हैं। जबकि इसमें इंटरफेरेंस की बजाय जो है वो रेडियो एक्सेस जो है उसको कंट्रोल करके हम जो है वो बाय यूजिंग आरएम मॉड्यूल जो है हम क्वालिटी को इंश्योर करते हैं। और तीसरा जो है इसमें यूजर्स पर सेल पर चैनल जो है वो हम सेपरेशन जो है बेसिकली बाय यूजिंग ऑर्थोगोनल कोड्स है, जो कि जबकि जीएसएम सिस्टम में सेपरेशन थी वो टीडीएमए की सूरत में थी। तो ये थे फंडामेंटल डिफरेंसेस बिटवीन वाइड बैंड सीडीएमए और एग्जिस्टिंग जो है वो जीएसएम या जीपीआरएस सिस्टम। अब यूएमटी सिस्टम में जो है वो क्वालिटी ऑफ सर्विस के लिए जो है वो डिफरेंट जो है वो पैरामीटर्स जो है वो डिफाइन किए गए हैं, यानी कि 3G नेटवर्क में मोबाइल इक्विपमेंट जो है वो इट विल बी एबल टू एस्टैब्लिश अ मल्टीपल कनेक्शन बिटवीन साइमल्टेनियसली बिटवीन बेस स्टेशन। सो एक मोबाइल इक्विपमेंट जो है वो साइमल्टेनियस कनेक्शन जो है अकॉर्डिंग टू एप्लीकेशन रिक्वायरमेंट, या इसका हम इस तरह कह लें कि डिफरेंट एप्लीकेशन जो है वो एक मोबाइल एप्लीकेशन पर रन कर सकती हैं, मोबाइल डिवाइस पर रन कर सकती हैं, और डिफरेंट एप्लीकेशन के लिए आप जो साइमल्टेनियस कनेक्शन जो है वो आप सपोर्ट कर सकते हैं। और नेटवर्क विल अलाउ यू टू एफिशिएंट कोऑपरेशन बिटवीन डाइवर्स एप्लीकेशन, के जो एप्लीकेशन के डिफरेंट क्वालिटीज और रिक्वायरमेंट्स हैं, तो उन डिफरेंट क्वालिटीज और रिक्वायरमेंट्स को जो सेम डिवाइस पे या सेम कनेक्शन पे जो हम उसको सपोर्ट कर सकते हैं। तो बेसिकली यूएमटी सिस्टम जो है वो दो तरह से दो पैरामीटर जो है डिफाइन करता है इन ऑर्डर टू स्पेसिफाई द क्वालिटी ऑफ सर्विस। पहला तो ये है गारंटीड एंड मैक्सिमम बिट रेट पॉसिबल। गारंटीड मीन्स दैट के एप्लीकेशन जो है वो कितना जो है वो हर सूरत में रेट जो है वो सिस्टम से जो है वो रिक्वेस्ट करेगी, मींस के एप्लीकेशन जो है वो हमेशा जो उतने मिनिमम रेट जो कि इस पे सिस्टम जो है उसको प्रोवाइड करेगा, और ये रेट जो है हम किलोबिट्स पर सेकंड की सूरत में स्पेसिफाई करते हैं। दूसरा मैक्सिमम रेट पॉसिबल का मतलब ये है कि पॉसिबली जो है वो सिस्टम आपको कितने मैक्सिमम रेट तक जो है वो आइडियल कंडीशन में प्रोवाइड कर सकता है, यानी कि जब लेसर नंबर ऑफ यूजर सिस्टम पे जो है वो होंगे तो उस सूरत में जब हायर डेटा रेट पॉसिबल होगा या प्रोपगेशन कंडीशन जब फेवरेबल होंगी तो उस केस में जो हम मैक्सिमम रेट जो है वो सिस्टम से जो अचीव कर सकते हैं वो रेट भी एप्लीकेशन जो है वो स्पेसिफाई करती है। दूसरा पैरामीटर है परमिसिबल डिले, कि कितना डिले जो है वो एप्लीकेशन जो है टॉलरेट कर सकती है, तो उस डिले को जो मिली सेकेंड की सूरत में जो स्पेसिफाई करती है, और सिस्टम जो है उस विद इन दैट डिले जो है वो डाटा जो भी एप्लीकेशन का डाटा होगा उस उन पैकेट्स को जो उस डिले के अंदर जो है वो ट्रांसपोर्ट करेगी टूवर्ड्स एंड यूजर्स या एंड सिस्टम तक। तो ये इन दो पैरामीटर से जो है वो एप्लीकेशन अपनी क्वालिटी ऑफ सर्विस जो है उस पर जब वो नेगोशिएट करती है सिस्टम के साथ, और फिर सिस्टम जो है उन पैरामीटर्स को जो है वो सपोर्ट करता है एज लॉन्ग एज द एप्लीकेशन इज रनिंग ओवर द सिस्टम। अब ये था जनरल एप्लीकेशन रिक्वायरमेंट्स। अब स्पेसिफिक टू मल्टीमीडिया एप्लीकेशन जो है वो वाइड बैंड सिस्टम जो है वो चार डिफरेंट तरह की जो है वो प्रोफाइल या क्लासेस जो है वो डिफाइन करती है, कि एप्लीकेशन बेसिकली जो है वो चार डिफरेंट क्लासेस में जो है वो फॉल कर सकती हैं, या उसने इसको हम इस तरह से भी कह सकते हैं कि डिफरेंट प्रोफाइल्स डिफाइन किए हैं और फिर उस प्रोफाइल्स के अपने पैरामीटर्स हैं, तो एप्लीकेशन जिस प्रोफाइल में फिट होती है उस प्रोफाइल्स को फिर जो है वो नेगोशिएट करेगी और फिर उसी प्रोफाइल के मुताबिक जो है वो सर्विसेज जो है उसमें से सिस्टम से जो है वो अचीव करेगी। तो पहली जो प्रोफाइल है, ये पहली जो क्लास है वो कन्वर्सेशनल क्लास है, यानी कि ये कन्वर्सेशन एप्लीकेशन जिसमें कि कन्वर्सेशन जो है वो होती है उस तरह के एप्लीकेशन के लिए जो हम इसको यूज करते हैं, या इसको कह दें ये जो क्लास है बेसिकली ये मोस्ट डिले सेंसिटिव क्लास है, और इसकी एग्जांपल हम कह लें कि वीडियो कॉन्फ्रेंस या वीडियो टेलीफोन या आप कह लें कि वॉइस ओवर आईपी के लिए जो ये क्लास जो है स्पेसिफाई की गई है, यानी कि इस क्लास में जो है ट्रैफिक का जो एज मिनिमम एज पॉसिबल डिले जो है वो सिस्टम जो है उसको प्रोवाइड करेगा। और दूसरी जो क्लास है स्ट्रीमिंग क्लास है। स्ट्रीमिंग का मतलब ये है कि एप्लीकेशन जो है वो कंटिन्यूसली जो है वो स्टडी एंड कंटिन्यूस डाटा जो है वो सिस्टम को जो ऑफर कर रही है, और सिस्टम जो है उसको डिले को जो है उस डाटा को जो है वो एट द सेम रेट जो है वो ट्रांसपोर्ट करेगा। और तीसरा है इंटरएक्टिव क्लास। इंटरएक्टिव क्लास जनरली जो हम वेब ब्राउजिंग के लिए जो हम जब प्रोवाइड करते हैं, इसका मतलब ये है कि यूजर के जो है मिनिमम रिस्पॉन्स जो है वो चाहिए,
कि इसमें जो है बैंडविड्थ जो है वो डायनामिक हो सकती है, उसका जो डाटा रेट जो है वो डायनामिकली चेंज हो सकता है, और डिले भी जो डायनामिकली चेंज एज सच जो है वो मतलब कंटिन्यूसली हमें जो है वो डिले टॉलरेंस का प्रॉब्लम नहीं, बल्कि एक जो सिस्टम का जो रिस्पॉन्स है वो बेटर होना चाहिए। तो इसकी जो है लेट से कि सिस्टम एप्लीकेशन जो है वो इस तरह से है कि यूजर जो एप्लीकेशन में लेट से इंटरनेट एक्सप्लोरर है, तो उससे यूजर जो है वो कोई टाइम स्केड्यूल किसी का चाह रहा है, लेट से ट्रेन का या बसेस का या फ्लाइट स्केड्यूल जो है वो उसको देखना चाह रहा है, तो इस तरह से इंटरएक्टिवली जो है वो इनको एक्सेस कर सकता है। और चौथी क्लास जो है बैकग्राउंड क्लास है। बैकग्राउंड क्लास का मतलब ये है कि लेट से यूजर जो है वो बैकग्राउंड में जो है वो कुछ फाइल डाउनलोड या अपलोड कर रहा है या ईमेल्स जो है वो सेंड कर रहा है, तो इसके लिए हमें ऐसा डिले कंस्ट्रेंट नहीं है और ना ही इसके लिए जो ऐसा जो बैंडविड्थ कंस्ट्रेंट है कि कंटिन्यूसली हमें जो है वो एक पर्टिकुलर जो है वो बैंड डेटा रेट जो है वो प्रोवाइड करने की जरूरत है। तो इस तरह शॉर्ट मैसेज ईमेल या फाइल ट्रांसफर जो है वो इस क्लास में जो है वो या इस प्रोफाइल को यूज कर सकते हैं। लेट्स से एफटीपी एप्लीकेशन है या एचटीपी एप्लीकेशन है तो वो इस क्लास में जो वो फॉल करती है। अब ये था उसकी जो क्वालिटी सर्विस रिलेटेड स्पेसिफिकेशंस। अब इसके यूटीआरएनए सिस्टम या यूएमटीएस टेरिस्टियल रेडियो एक्सेस नेटवर्क इसके आर्किटेक्चर क्या है, ये इसके डिफरेंट जो सिस्टम कंपोनेंट्स क्या हैं। तो इसके लिए जिस तरह के आप स्लाइड में देख रहे हैं कि इसमें पहला जो है वो यूजर इक्विपमेंट है या यूजर इक्विपमेंट बेसिकली जो उसमें दो मॉड्यूल्स हैं, एक है यूजर सिम और दूसरा है मोबाइल इक्विपमेंट। मोबाइल इक्विपमेंट बेसिकली आपको जो हार्डवेयर है जो कि आपको ये सर्विसेज प्रोवाइड करता है या ट्रांसमिशन कैपेबिलिटी प्रोवाइड करता है, जबकि यूजर सिम जो है यूजर रिलेटेड इन्फॉर्मेशन है और ये आपस में जो है सी यू इंटरफेस से जो है वो कम्युनिकेशन की है। अब फिर ये जो जेनेरिक यू यू इंटरफेस से जो है एक यू टी आर एन का जो रेडियो नेटवर्क सिस्टम है उसके साथ जो है कनेक्टेड है। अब जो आर एन एस इंटरफेस है उसमें जो मेन जो है एक आर एन एस जो रेडियो नेटवर्क सिस्टम है उसके बेसिकली दो मेन कंपोनेंट्स हैं, एक है रेडियो नेटवर्क कंट्रोलर और दूसरा है बेस स्टेशन, या बेस स्टेशन को जो है नोड बी के तौर पे यहाँ पे दिखाया गया है। तो बेसिकली एक रेडियो नेटवर्क कंट्रोलर में मल्टीपल बेस स्टेशन या नोड बीज हो सकते हैं और इनके दरमियान जो एक एल यू आर एक इंटरफेस है और नोड बी और आर एन सी के दरमियान जो एल यू बी आई यू बी इंटरफेस है, और जबकि ये जो आर एन एस सिस्टम है जो कि यू टी आर एन ए आपके कहलाता है कोर नेटवर्क कहलाता है, ये जो है एक दूसरे कोर नेटवर्क से जो है उससे कनेक्टेड एल बाय यूजिंग आई यू इंटरफेस जो है कनेक्ट होते हैं। अब ये आई यू एक जेनेरिक इंटरफेस है जो कि जी एस एम नेटवर्क से भी आप कनेक्ट कर सकते हैं, यानी कि एम एस सी वी एल आर से कनेक्ट कर सकता है या जो है वो जी पी आर के केस में एस टी एस एन से जो है वो इंटरकनेक्ट कर सकता है और या इस तरह से सी बी सी से जो है वो कनेक्ट कर सकता है। तो इसी तरह से जेनेरिक इंटरफेस जो डिफरेंट एंटिटीज जो कि डिफरेंट सिस्टम में जो है वो सपोर्टेड है उनके साथ जो है कनेक्टेड हो सकता है, और इसी तरह से जो है वो जी एम सी जो है वो सी एस किसी सर्किट स्विच डाटा नेटवर्क से कनेक्ट हो सकता है या जी जी एस एन जो है किसी पैकेट स्विच नेटवर्क से जो कनेक्टेड हो सकता है। अब यूजर सिम जिस तरह से मैंने पहले बताया कि ये ऑथेंटिकेशन यूजर रिलेटेड इन्फॉर्मेशन है जिसमें कि ऑथेंटिकेशन इन्फॉर्मेशन हो सकती है या उससे रिलेटेड ऑथेंटिकेशन से एसोसिएटेड एल्गोरिथम्स हैं कि जिनके बेस पे जो ऑथेंटिकेशन होती है या डाटा की इंक्रिप्शन है या अदर जो सब्सक्राइबर रिलेटेड इन्फॉर्मेशन जैसे जो है उसकी जो सब्सक्राइबर आई डी है या इस तरह की इन्फॉर्मेशन जो है वो इस यू सिम में जो है वो एम्बेडेड होती है, जबकि मोबाइल इक्विपमेंट जो है वो इस इन्फो या यू सिम से इंडिपेंडेंट होता है, यानी कि एक मोबाइल इक्विपमेंट के साथ जो है वो डिफरेंट काइंड ऑफ यूजर सिम जो है इन्फॉर्मेशन या यूजर सिम मॉड्यूल जो है उससे कनेक्ट कर सकते हैं। जबकि बेस स्टेशन जिसके हमने पहले था कि इसको जो वाइड बैंड सिटी में नोड बेस के तौर पर जो रिकग्नाइज करते हैं, और ये जो है वो दिस इज बेसिकली मोर कम्प्लेक्स देन बेस स्टेशन इन जी एस एम सिस्टम। इसके फंक्शनैलिटीज क्या है, बेसिकली इट इंक्लूड्स हैंड ओवर चैनल मैनेजमेंट या बेसबैंड कन्वर्जेंस या चैनल इनकोडिंग एंड डिकोडिंग टेक्निक्स, डिफरेंट जो हम इन चैनल के जो अडॉप्टरली इनकोड्स करते हैं वो कोडिंग टेक्निक्स हैं, या इंटरफेसिंग है टूवर्ड्स अदर नेटवर्क एलिमेंट्स लाइक आरएन से जो रेडियो नेटवर्क कंट्रोलर है उसके साथ जो इंटरफेसिंग है वो इसमें जो है वो की जाती है। अब वाइड बैंड रेडियो सिस्टम इसके जो रेडियो है बेसिकली जो कि इट इज बेसिकली द मेन डिफरेंस इन थर्ड जनरेशन यू टी आर एन एज कम्पेयर टू जी एस एम जो है उसका जो मेन डिफरेंस है
वो इसकी आर्किटेक्चर है. तो दैट वाज बेसिकली बेस्ड ऑन द फैमिलियर प्रिंसिपल्स एंड कॉन्सेप्ट्स फ्रॉम जीएसएम. कि जीएसएम में जो कॉन्सेप्ट जो था सिस्टम के इंटरकनेक्शन उसके डिफरेंट एंटिटी थी. सो इट इज बेसिकली बेस्ड ऑन द सेम कॉन्सेप्ट कि इसमें जो रेडियो नेटवर्क इंटरफेस है या नोड बी है तो ये सेम इनका जो कॉन्सेप्ट है. दूसरा इसमें ये कि द एंटिटीज इन यूटीआर एंड आर बेसिकली रेडियो नेटवर्क कंट्रोलर है और बेस स्टेशन है जिसे बताया. और दीज स्टैंडर्ड्स बेसिकली यूज टर्मिनोलॉजी नोड बी फॉर बेस स्टेशन एट हाई लेवल. Their functionality is similar to GSM base station controller and BTS respectively. However, they have some more additional functionalities related to the wideband CDMA. Because इसमें जो है वो CDMA technique यूज होती है और CDMA little bit more complex है than TDMA और FDMA system. और इसमें जो है नए reference point IUR जो है वो इसमें add किया गया जो कि RNCs के दरमियान RNCs के connect करने के लिए जो है वो IUR interface जो specify किया गया. और इसका मकसद ये है कि ये डिफरेंट जो है वो सॉफ्ट हैंड ऑफ जो है वो एक आरएनसी से दूसरे आरएनसी में जो यूजर जब मूव होता है तो उसके लिए जो फॉर मैक्रो डाइवर्सिटी सॉफ्ट हैंड ऑफ जो है वो बाय यूजिंग दिस इंटरफेस जो है पॉसिबल है. और आरएनसी जो है बेसिकली एक जनरल पर्पस जो है वो इंटरफेस बाय यूजिंग आईयू इंटरफेस जो है वो कोर नेटवर्क से हम इसको जो है कनेक्ट करते हैं. अब नोड बी जो है वो बेसिकली दो तरह के जो है वो डुप्लेक्स मोड जो है सपोर्ट करता है. एक है एफडीडी डुप्लेक्स मोड और दूसरा है टाइम डिवीजन डुप्लेक्स मोड. अब टाइम डिवीजन डुप्लेक्स मोड जो है वो यानी कि या फिर ये कि दोनों डुअल मोड ऑपरेशन में जो नोड भी जो ऑपरेट कर सकता है. और आरएनसी इज बेसिकली रिस्पॉन्सिबल फॉर हैंड ओवर डिसीजन दैट रिक्वायर सिग्नलिंग टू द यूजर इक्विपमेंट. सो आरएनसी इज बेसिकली रिस्पॉन्सिबल फॉर हैंड ओवर डिसीजन दैट रिक्वायर सिग्नलिंग टूवर्ड्स द यूजर इक्विपमेंट. कि यूजर इक्विपमेंट के लिए जो हमें जो हैंड ओवर के लिए सिग्नलिंग चाहिए वो आपको आरएनसी या रेडियो नेटवर्क कंट्रोलर जो बेसिकली वो प्रोवाइड करता है. जस्ट लाइक मोबाइल स्विचिंग सेंटर जो कि जीएसएम में था इस तरह से जो आरएनसी है बेसिकली ये आपको जो है मैक्रो डाइवर्सिटी या मैक्रो जो हैंडओवर्स हैं उनके लिए. मींस कि अगर आप एक नोड बी से दूसरी नोड बी के साइट में जब मूव होते हैं तो उस केस में आरएनसी जो है वो आपको हैंडओवर डिसीजन जो है वो लेता है कि आपने किस नोड बी में आपने मूव होना है. और इसके बाद जो है वो आर एन सी जो है बेसिकली इट कंप्राइजेज ऑफ डिफरेंट फंक्शनैलिटीज लाइक कंबाइनिंग ऑफ डाटा फ्रॉम डिफरेंट नोड बीज और या स्प्लिटिंग ऑफ डाटा. बिकॉज कि इसमें जो है वो मैक्रो डाइवर्सिटी की वजह से जो है क्योंकि नोड बीज जो है डिफरेंट जो है कैरेक्टरिस्टिक्स हो सकते हैं और ड्यू टू दैट मैक्रो डाइवर्सिटी बेसिकली ये आपको जो है वो नोड बी के डिफरेंट डाटा कैरेक्टरिस्टिक्स को देखते हुए जो है वो कंबाइनिंग या स्प्लिटिंग फंक्शन जो है परफॉर्म कर सकता है. और इससे अगर नोड बी जो अगर एफटीडी मोड सपोर्ट करता है और अगर एफटीडी मोड में ऑपरेट होता है तो फिर नोड बी पे भी एक ऑप्शनल फंक्शनैलिटी जो कि स्प्लिटिंग या कंबाइनिंग फंक्शनैलिटी जो है वो नोड बी पे भी जो है वो हो सकती है. सेम लाइक आरएनसी अगर हमें मैक्रो डाइवर्सिटी चाहिए तो उस तरह से जो है वो ये नोड बी है या आपका बेस स्टेशन जो है बेसिकली ये भी कंबाइनिंग या स्प्लिटिंग फंक्शन जो है परफॉर्म करता है. अब इनसाइड यूटीआरएन जो है वो आईयूआर इंटरफेस है. बेसिकली आईआर इंटरफेस जो है आपका रेडियो नेटवर्क सिस्टम जो है वो उसको जो कोर नेटवर्क है उसके साथ जो कनेक्शन के लिए जो वो कनेक्शन प्रोवाइड करता है. ये एक बेसिकली जेनेरिक इंटरफेस है जो कि अलाउ करता है कि आप डिफरेंट काइंड ऑफ सिस्टम जो कि लेट्स से जीएसएम सिस्टम है या जीपीआरएस सिस्टम है या एज सिस्टम या वाइडबैंड सिस्टम है सीडीएम वाइडबैंड सीडीएम सिस्टम है तो उनके जो डिफरेंट एंटिटीज हैं कंपोनेंट्स हैं उनके साथ जो है वो एक जेनेरिक इंटरफेस तमाम एंटिटीज के लिए एक स्पेसिफाई किया गया. और इससे रेडियो जो रेडियो नेटवर्क सिस्टम जो है वो किसी भी दूसरे जो है वो नेटवर्क से जो है वो कनेक्शन जो है इस्टेब्लिश कर सकता है. अब रेडियो नेटवर्क कंट्रोलर में हमने कहा कि जो नोड बी हैं बेसिकली उनके जो डिफरेंट रोल्स हो सकते हैं यूटीआरएन में. तो वो जो दो डिफरेंट रोल या इसको कह लें जनरली जो इसमें तीन डिफरेंट रोल्स हैं. एक कंट्रोलिंग रोल है कि वो नोड बी जो रेडियो नेटवर्क कंट्रोलर है बेसिकली जो डिफरेंट नोड बीज है उनके लिए एज अ कंट्रोलिंग नोड के तौर पर जो है वो सर्व कर रहा होता है. तो जो दूसरे दो रोल है आरएनसी के वो एक है सर्विंग आरएनसी रोल कि एक आरएनसी जो है वो एक नोड बी स्टेशन को जो है वो सर्व कर रहा है. तो उस वक्त जो है उसके जितने भी रिसोर्सेज रिक्वेस्ट हैं वो आरएनसी जो है उसको जो है प्रोवाइड कर रहा है. लेकिन इसका जो दूसरा रोल हो सकता है वो ड्रिफ्टिंग आरएनसी रोल है. ड्रिफ्टिंग आरएनसी रोल का मतलब ये है कि इसमें जो है वो बेसिकली आरएनसी जो है वो इट लैंड्स इट्स रिसोर्सेज टू फॉर द सर्विंग आरएनसी. कि सर्विंग आरएनसी को जो अपने रिसोर्सेज जो है वो उसमें जो है वो
بیسیکلی لینڈ کر سکتا ہے. اور اس کو اگر آپ سلائیڈ میں دیکھیں کہ ایک کور نیٹورک, کور نیٹورک کے بعد جو ایک آر این سی جو ہے وہ ملٹیپل نوڈز بھی کو جو ہے وہ اس میں کنیکٹڈ ہو سکتے ہیں. تو ملٹیپل جب نوڈ بیس کنیکٹڈ ہو تو اس میں جو ہر آر این سی کا ایک کامن رول ہے وہ کنٹرولنگ رول ہے, یعنی کہ وہ ڈفرنٹ نوڈ بیس کو جو ہے چونکہ اس میں ملٹیپل نوڈ بیس ہو سکتے ہیں تو ان کو جو ہے کنٹرولنگ سگنلنگ, جو کنٹرول سگنلنگ ہے وہ ہر ایک آر این سی جو ہے اس میں امپلیمنٹڈ ہے اور وہ اس میں ایز کنٹرول نوڈ کے طور پہ کام کرتا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ جو آر این سی ہے اس میں یا تو سرونگ ایز اے سرونگ آر این سی کے طور پہ کام کر سکتا ہے یا ایز اے ڈفٹنگ آر این سی. تو جس طرح آپ سلائڈ میں دیکھ رہے ہیں کہ جو آپ کے جو وائٹ کلرز کا مطلب یہ ہے کہ بیسیکلی یہ نوڈ بی جو ہے, یہ جو نوڈ بی ہے اس کے لیے آر این سی جو ہے وہ ایز اے ڈرفٹنگ آر این سی ہے, جبکہ جو کلر نوڈ بیز ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ اس کے لیے جو آر این سی ہے یہ سوئنگ آر این سی ہے. تو اسی طرح سے اگر آپ دوسرے ایک ڈرفٹنگ آر این سی کا رول دیکھیں تو اس میں جو کلر آر سی ہے, جو کلر نوڈ ہے بیسیکلی وہ اس کے لیے جو ہے وہ ان کے لیے یہ جو نوڈ ہے آر این سی پرٹیکولر یہ ایز اے ڈرفٹنگ آر این سی کے طور پہ کام. اور یہ ڈفرنٹ آر این سی جو ہیں وہ ایک کامن جو ہے وہ کنٹرول کور نیٹورک سے کنیکٹڈ ہو سکتے ہیں, یعنی کہ ایک زیادہ آر این سی جو ایک کور نیٹورک سے کنیکٹڈ ہو سکتے ہیں. اس طرح سے ایک آر این سی کے ساتھ جو ہے وہ ملٹیپل نوڈ بیز جو ہے کنیکٹڈ. تو بیسیکلی یہ ایک ہیرارکیکل آرکیٹیکچر ہے اسٹارٹنگ فرام نوڈ بیز ٹوورڈز دا کور نیٹورک. اب یہ تھا اس کا جو ہے وہ اس کے جو ہے وہ ڈفرنٹ جو ہے رولز آف آر این سیز. اب اگر ہم دیکھیں کہ ریڈیو انٹرفیس میں اس میں ڈفرنٹ جو پروٹوکولز یوز ہوتے ہیں اس آرکیٹیکچر میں, یوٹرن آرکیٹیکچر ڈفرنٹ پروٹوکولز ہوتے ہیں, دیز آر انالوگس ٹو دا او ایس آئی سسٹم. او ایس آئی سسٹم میں بیسیکل جو ڈفرنٹ لیز کے جو رسپانسبلٹیز ہیں اگر ہم اسی کے حساب سے اس کو ماڈل کریں تو اس میں جو اسٹارٹنگ فرام دا فرسٹ لیئر جو کہ ایز اے فزیکل لیئر کے طور پہ کام کرتا ہے, اور پھر جو آپ کی سیکنڈ لیئر ہے بیسیکلی اس میں جو سیکنڈ لیئر جو ہے دو سب لیئرس میں ڈیوائڈ کی گئی ہے, ایک ہے میڈیم ایکسیس کنٹرول لیئر میک لیئر ہے اور دوسری ہے ریڈیو لنک کنٹرول لیئر یا آر ایل سی لیئر ہے. تو یہ جو آر ایل سی لیئر سیم لائک لاجیکل لنک لیئر ہے, اور پھر اس کے اوپر جو ہائر لیئر ہے وہ ہے تھرڈ لیئر جو کہ ریڈیو ریسورس کنٹرول لیئر ہے جو کہ ریڈیو ریسورس مینجمنٹ کے لیے ہم اس کو یوز کرتے ہیں. تو بیسیکل جو آر ایل سی ہے اٹ پرووائڈز انٹرفیس ٹوورڈز دا تھرڈ لیئر. تو تھرڈ لیئر جو ڈیٹا جو ہے تھرو آر ایل سی جو ہے وہ سینڈ کر سکتی ہے ٹوورڈز لوور لیئرس. تو جب بھی کوئی ڈیٹا ٹرانسمیشن ہونی ہے تو تھرڈ لیئر جو ہے آر ایل سی جو ہے وہ اکارڈنگ ٹو ریسورس ریکوائرمنٹ جو ہے وہ آر ایل سی کو ہینڈ اوور کرے گی, اور آر ایل سی جو ہے وہ فزیکل لیئر بائی یوزنگ میک لیئر جو ہے وہ فزیکل لیئر کو جو ہے پرووائڈ کرے گی. اب اس میں جو ہر لیئر کا کیا فنکشن ہو سکتا ہے, اب جس طرح کہ آپ اس سلائڈ میں دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے پاس جو فرسٹ لیئر فزیکل لیئر ہے, سیکنڈ لیئر جو اس میں دو سب لیئرز ہیں میڈیم ایکسیس کنٹرول لیئر یا ریڈیو لنک کنٹرول, اور پھر اس کے اوپر جو ہے وہ تھرڈ لیئر ہے ایل تھری جو کہ ریسورس ریڈیو ریسورس کنٹرول لیئر ہے. لیئر ون کا فنکشن کیا ہے, بیسیکلی اٹ از ایکچوئل میڈیم کیریز ایکچوئل سگنل, جس میں کہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس کے مین فنکشن میں یہ ہوتا ہے کہ آر ایف سگنل پروسیسنگ ہو سکتی ہے, ماڈولیشن اینڈ ڈی ماڈولیشن فنکشن ہو سکتے ہیں, ملٹی پلیکسنگ اور ڈی ملٹی پلیکسنگ ہو سکتی ہے, اور فزیکل چینل کہ بیسیکلی آپ کے پاس تو ایک سنگل فزیکل چینل پہ ہم جو ہے ملٹیپل لاجیکل چینل جو ہے سپورٹ کرتے ہیں. تو وہ جو ملٹیپل لاجیکل چینل سپورٹ کرتے ہیں وہ ان کو ہم ایک سنگل فزیکل چینل پہ کیسے ملٹی پلیکس کرتے ہیں, یا اس کے بعد جو سگنل انفارمیشن ریسیو ہوتی ہے اس سے واپس ڈی ملٹی پلیکس کیسے کرتے ہیں. تو اس طرح کے فنکشنالٹیز بیسیکلی لیئر ون میں یا فزیکل لیئر میں امپلیمنٹ ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ایرر ڈیٹیکشن اینڈ کریکشن جو ہے وہ بھی اسی لیئر پہ ہی ہم پرفارم کرتے ہیں, نہ کہ لیئر ٹو پہ. جنرلی جو ہے نارمل کمپیوٹر نیٹورکس میں جو اس طرح کی ایرر ڈیٹیکشن یا کریکشن جو ہے وہ ہم سیکنڈ لیئر پہ پرفارم کرتے ہیں, جبکہ اس میں جو ہے فزیکل لیئر پہ ہی ہم پرفارم کرتے ہیں. جبکہ ریٹ میچنگ کہ بیسیکلی کہ سینڈر جو ہے وہ ریسیور کو اوور ویلم نہ کر سکے, یا اس کے جو ریسیونگ کیپیسٹی ہے اس سے زیادہ ڈیٹا نہ سینڈ کر سکے, اس لیے اس کی جو ریٹ میچنگ ہے وہ بھی ہم اسی سے فرسٹ لیئر پہ یا فزیکل لیئر پہ پرفارم کرتے ہیں, یا پاور کنٹرول فنکشنالٹیز ہیں وہ بھی ہم فرسٹ لیئر پہ. اس کے ساتھ ساتھ جو سیکنڈ لیئر ہے اس میں ہم جو جس طرح بتایا کہ اس میں جو آر ایل سی ہے یا میک لیئر ہے, بیسیکلی یہ جو ہے وہ اٹ ایلوکیٹس منیمم ریسورسز فار کانسٹنٹلی چینجنگ ڈیٹا ریٹ. اب اس میں جو سیکنڈ لیئر میں جو میک لیئر ہے اس کے کیا فنکشن ہو سکتے ہیں, جس طرح کہ ہم پہلے بھی جی پی آر سسٹم میں بھی کہہ چکے ہیں کہ اس کا جو مین فنکشن ہے بیسیکلی اٹ میپس دا لاجیکل چینلز ٹو دا فزیکل چینل,
और दूसरा जो है ये एज अ इंटरफेस है बिटवीन L1 एंड L3 और इट प्रोवाइड्स विद मीडियम एक्सेस के डिफरेंट जो कनेक्शन जो हम इस्टेब्लिश हो चुके हैं उनको एक सिंगल चैनल पे हम कैसे जो एक्सेस देते हैं या कहने के मल्टीपल यूजर्स को जो एक सिंगल चैनल पे या सिंगल मीडियम पे कैसे जो हम एक्सेस प्रोवाइड करते हैं बेसिकली वो इस मीडियम एक्सेस कंट्रोल लेयर का फंक्शन है। तो उसके लिए क्या करता है कि ये ट्रैफिक वॉल्यूम को जो है वो उसको मेजर करता है और फिर उसी हिसाब से जो है वो यूजर को जिससे कि हमने पहले कहा कि ये बेसिकली इंस्टेड ऑफ टाइम स्लॉट बेस्ड पैकेट स्केजलिंग ये ट्रैफिक लोड बेस्ड स्केजलिंग है। तो उस ट्रैफिक लोड बेस्ड स्केजलिंग के लिए इनके पैकेट को स्केजल करने के लिए ये कॉन्स्टेंटली जो है वो उस चैनल का जो डाटा है या उसका जो वॉल्यूम ट्रैफिक रेट वॉल्यूम है उसको मेजर करता है और फिर उसी हिसाब से यूजर के डाटा को जो है वो स्केजल करता है। उसके जो नेक्स्ट लेयर टू पे जो सब लेयर है वो RLC लेयर है यानी कि रेडियो लिंक कंट्रोल लेयर। सो बेसिकली द फंक्शंस ऑफ RLC आर सेगमेंटेशन एंड रीअसेंबली। सेगमेंटेशन की हमें कब जरूरत पड़ती है कि जब आपको हायर लेयर जो है वो जो अलाउएबल या मैक्सिमम फ्रेम साइज है उससे ज्यादा साइज का जो डाटा सेंड कर रहे हैं तो उस केस में RLC जो है उसको सेगमेंट कर देगी डिफरेंट फ्रेम्स में और इसी तरह से जब रिसीवर साइड पे डिफरेंट फ्रेम जो है वो रिसीव होंगे तो उनको रीअसेंबली जो है वो भी RLC के काम है। और इसके बाद एरर करेक्शन बाय रीट्रांसमिशन एंड या एक्नॉलेजमेंट मोड में जब ऑपरेट होती है तो लायबिलिटी जो है वो बाय यूजिंग ऑटोमेटिक रिपीट रिक्वेस्ट प्रोटोकॉल ARQ प्रोटोकॉल के जरिए जो है वो रीट्रांसमिशन करती है। तो बेसिकली इसका काम ये है कि आपको रिलायबिलिटी प्रोवाइड करना या इसके कंट्रोलिंग रेट फ्लो या कंकैटिनेशन है साइफरिंग है या प्रिवेंशन ऑफ हायर ऑर्डर PDUs है। तो इस तरह के फंक्शन अब इसमें जो है बेसिकली तीन मोड्स में ऑपरेट होती है। एक होता है ट्रांसपेरेंट मोड जिसमें कोई रिलायबिलिटी प्रोवाइड नहीं करती ना ही एक्नॉलेजमेंट है ना ही उसमें जो है वो एरर करेक्शन कोडिंग टेक्निक्स यूज करता है। दूसरा है एक्नॉलेजमेंट मोड जिसमें के जो है वो जब डाटा सेंड करता है रिसीवर का अगर एरर डिटेक्ट कर लेता है ब्लॉक में तो उसमें बाय यूजिंग ARQ प्रोटोकॉल जो है वो नेगेटिव एक्नॉलेजमेंट के जरिए जो है वो रीट्रांसमिशन रिक्वेस्ट आती है या अगर पैक या पॉजिटिव एक्नॉलेज के सोर्स में डाटा जो एक्नॉलेज होता है जब रीट्रांसमिशन होती है तो फिर RLC बेसिकली उसी फ्रेम को रीट्रांसमिट करता है। जबकि तीसरा है अनएक्ट मोड। अनएक्ट मोड में जो है वो एक्नॉलेजमेंट नहीं होती बल्कि जो है वो टेम्परेरी ब्लॉक फ्लो जो है वो या कनेक्शन क्रिएट होते हैं और फिर जब उसी TBF में जो है वो डाटा जो है वो सेंड करता है और TBF के जरिए हम बाय यूजिंग सम एरर प्रोटेक्शन कोड्स जो है हम डाटा को प्रोटेक्ट करते हैं उसमें कोई एक्नॉलेजमेंट वगैरह हम सेंड नहीं करते। अब लेयर थ्री में क्या है, लेयर थ्री में बेसिकली जो और भी डिफरेंट सब लेयर्स हैं लेकिन उसमें जो इंपॉर्टेंट लेयर है वो रेडियो रिसोर्स कंट्रोल लेयर है या RLC लेयर है। इस RLC लेयर का मतलब ये है कि ये जो है वो कंट्रोल सिग्नलिंग जो है या कंट्रोल प्लेन की जो सिग्नलिंग है उनको जो है वो हैंडल करता है बिटवीन यूजर इक्विपमेंट एंड द नेटवर्क। इसको हम जो डिफरेंट इसका जो ट्रैफिक या इसका जो मॉडल UTRN का मॉडल अभी हम नेक्स्ट डिस्कस करेंगे उसमें हम देखेंगे कि बेसिकली जो इसका जो मॉडल है वो यूजर प्लेन और कंट्रोल प्लेन में डिवाइडेड है। तो जो कंट्रोल प्लेन में जो रिलेटेड सिग्नलिंग इन्फॉर्मेशन है बेसिकली वो उनको जो है ये लेयर थ्री हैंडल करती है और दिस इज रिस्पॉन्सिबल फॉर वेरियस फंक्शन लाइक कॉल एस्टेब्लिशमेंट पेजिंग कॉल मेंटेनेंस रिकन्फिग्रेशन एंड रिलीज ऑफ द कॉल। सो ऑल ऑफ दीज आर बेसिकली फंक्शन ऑफ द लेयर थ्री और इम्पॉर्टेंट ये है कि रेडियो रिसोर्स कंट्रोल के रेडियो रिसोर्स की जब रिक्वेस्ट आती है तो उसके रिक्वेस्ट को फुलफिल करना या उसको एक्नॉलेज करना तो बेसिकली ये जो है हम लेयर थ्री पे जो है वो परफॉर्म करते हैं। या इम्पॉर्टेंट ये इसमें एक और चीज़ होती है पावर कंट्रोल है या राउटिंग रिलेटेड फंक्शन हैं तो ये सारे जो लेयर क्योंकि लेयर थ्री बेसिकली नेटवर्क लेयर OSI मॉडल में है तो इस तरह से नेटवर्क रिलेटेड जो फंक्शनैलिटीज हैं लाइक राउटिंग तो या मोबिलिटी मैनेजमेंट वो हम इस पे जो है वो परफॉर्म करते हैं। इस तरह से इसमें दो और भी सब लेयर्स हैं जो कि पैकेट डाटा कन्वर्जेंस प्रोटोकॉल PDCP लेयर है। PDCP सब लेयर का मेन फंक्शन ये है कि डाटा को कंप्रेशन करना ट्रांसमिशन साइड पे और रिसीवर साइड पे डाटा को जो डीकंप्रेस करना। तो ये जो है डाटा साइज को बेसिकली रिड्यूस करना या उसको जो है वो रिकवर करना ये इस लेयर में हम परफॉर्म करते हैं। तो इस तरह से इसका मतलब ये है कि ये हायर लेयर पे जो ये ऑपरेट होता है। इस तरह से ब्रॉडकास्ट मल्टीकास्ट कंट्रोल लेयर है। ब्रॉडकास्ट जैसे के नाम से ही जाहिर है कि बेसिकली इट ऑपरेट्स इन ट्रांसपेरेंट मोड या अनएक्नॉलेज्ड मोड क्योंकि ब्रॉडकास्ट भी जब पैकेट करते तब भी हम कभी एक्नॉलेजमेंट नहीं सेंड करते या मल्टीकास्ट ट्रांसमिशन की सूरत में भी हम एक्नॉलेजमेंट नहीं सेंड करते। तो इसीलिए ये जो लेयर है जब RLC या ट्रांसपेरेंट मोड में ऑपरेट होती है या
ان ایکٹ موڈ میں اپریٹ ہوتی ہے تو تب یہ لیئر جو ہے وہ ان فنکشن ہوتی ہے. تو اس طرح سے ان دونوں موڈس میں جو آپ کو براڈ کاسٹ یا ملٹی کاسٹ اسکیجلنگ جو ہے یا اس کی ٹرانسمیشن جو ہے وہ ہم اس لیئر پہ جو ہے وہ پرفارم کرتے ہیں. اب اگر ہم دیکھیں اس کا جو ہے وہ پروٹوکول ماڈل ہے یو ٹی آر این کا, تو جس طرح کی سلائیڈ میں دیکھ رہے ہیں کہ اس کا جو پروٹوکول اسٹرکچر ہے بیسیکلی اٹ از بیسڈ آن سم ماڈل وچ از شون ان دس سلائیڈ. سو اس میں جو ہے وہ دو مین لیئرز ہیں, ایک ہے ریڈیو نیٹورک لیئر ہے, دوسری ہے ٹرانسپورٹ نیٹ. ریڈیو نیٹورک لیئر جو ہے وہ ٹرانسپورٹ نیٹورک لیئر جو ہے وہ ریڈیو نیٹورک لیئر سے انڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں, یعنی کہ ایک سیم ریڈیو نیٹورک لیئر کے ساتھ جو ڈفرنٹ ٹرانسپورٹ نیٹورک لیئرز ہم یوز کر سکتے ہیں. اور یہ جو ریڈیو نیٹورک لیئر ہے یہ فردر دو ڈفرنٹ پلینز میں ڈیوائڈیڈ, ایک ہے یوزر پلین ہے اور دوسرا ہے کنٹرول پلین. یوزر پلین بیسیکلی جو یوزر ریلیٹڈ ڈیٹا جو ہے, یا ڈیٹا اسٹریمس کے ٹرانسمیشن کے لیے جو ہم جو انفارمیشن چاہیے یا اس کے ریلیٹڈ جو فنکشنز ہیں, جس کے جو الگوریتھمز ہیں, وہ ہم یوزر پلین میں جو ہے وہ ان کو رن کرتے ہیں. تو بیسیکلی اٹ پرووائڈز آل یوزر اسپیسیفک ڈیٹا ان سرکٹ سوئچ موڈ ایز ویل ایز ان پیکٹ سوئچ موڈ by using this user plane. جبکہ جو کنٹرول پلین ہے اٹ از یوز فار آل سگنلنگ ایکٹیویٹیز ان دا نیٹورک, جو کہ جتنی بھی کنٹرول سگنلنگ ایکٹیویٹیز ہیں وہ ہم اس پلین میں پرفارم کرتے ہیں. اٹ انکلوڈ لائک سم پروٹوکول لائک RANAP, RNSAP, NBAP پروٹوکول. ان پروٹوکول ابھی ہم جو ہے نیکسٹ دیکھتے ہیں. تو اس کو ایز اے ہول جو ہے بیسیکلی ہم کہتے ہیں کہ یہ ایک ایز اے ایپلیکیشن پروٹوکول ہے جو کہ آپ کو یہ کنٹرول پلین ریلیٹڈ سگنلنگ جو ہے وہ ان کو پرووائڈ کرتا ہے. اسی طرح سے جو ہے وہ جو ٹرانسپورٹ نیٹورک لیئر ہے اس میں جو ہے اس میں بھی ایک فردر جو ہے ایک کنٹرول پلین جو ہے وہ اسپیسیفائی کیا گیا ہے, جس کا ہم ٹرانسپورٹ نیٹورک کنٹرول پلین. تو یہ جو ہے یہ ٹرانسپورٹ نیٹورک ریلیٹڈ جو کنٹرول سگنلنگ ہے وہ اس میں ہم جو ہے وہ پرفارم کرتے ہیں. تو بیسیکلی دا ویزیبل پارٹ از اے ریڈیو نیٹورک لیئر, وائل ٹرانسپورٹ ایلیمنٹس کین ویری ود آؤٹ میکنگ اینی چینجز ٹو نیٹورک ریڈیو نیٹورک. یعنی کہ ہم ڈفرنٹ جو ہے وہ ٹرانسپورٹ نیٹورک بائی یوزنگ دا سیم ریڈیو نیٹورک جو ہم یوز کر سکتے ہیں. تو ٹرانسپورٹیشن آف آل یوزر اسپیسیفک ڈیٹا ان سرکٹ سوئچ ایز ویل ایز پیکٹ سوئچ موڈ از ڈن یوزنگ یوزر پلین, جبکہ کنٹرول پلین از ریسپانسبل فار آل سگنلنگ ایکٹیویٹیز ان دا نیٹورک. جو کنٹرول پلین جو ہے وہ ریڈیو نیٹورک لیئر میں پریزنٹ ہے, اور اس میں ڈفرنٹ پروٹوکولز ہم یوز کرتے ہیں, RANAP, RNSAP, UNAP ہے, جبکہ ٹرانسپورٹ نیٹورک لیئر جو ہے وہ اس میں بھی ایک ادر کنٹرول پلین ہے جو کہ ود ان ٹرانسپورٹ نیٹورک ریلیٹڈ جو سگنلنگ ہے اس کو جو کنٹرول کرتا ہے. اب یہ دوسرے نیٹورک پروٹوکول جو کہ کنٹرول پلین میں پہلا جو RANP, دس اسٹینڈس بیسیکلی فار ریڈیو ایکسیس نیٹورک اپلیکیشن پروٹوکول. اور یہ جو پروٹوکول ہے اٹ ڈیفائنس سگنلنگ پروٹوکول بٹوین ریڈیو ایکسیس نیٹورک اینڈ کور نیٹورک. کور نیٹورک اور ریڈیو ایکسیس نیٹورک کے درمیان جو سگنلنگ ہوتی ہے وہ جو ہے وہ اس پروٹوکول کے ذریعے ہم پرفارم کرتے ہیں. اس کا جو مین فنکشن ہے ٹو کنٹرول دا ریسورسز آن IO انٹرفیس, جو کہ ایک جنیرک انٹرفیس ہے ڈفرنٹ اینٹیز اور اس ریڈیو نیٹورک سسٹم کے ساتھ, اس کو جو ہے وہ کنٹرول کرتا ہے. اور بیسیکلی پرووائڈس بوتھ کنٹرول اینڈ ڈیڈیکیٹڈ کنٹرول سروسز. اسی طرح سے جو دوسرا پروٹوکول ہے وہ ریڈیو نیٹورک سب سسٹم اپلیکیشن پروٹوکول ہے. سو بیسیکلی اٹ پرووائڈس سگنلنگ آن LUR انٹرفیس, جو کہ SRNC اور DRNC کے درمیان جو ہے وہ انٹرفیس ہے, اس کے درمیان جو سگنلنگ ہوتی ہے وہ پرووائڈ کرتا ہے. یعنی کہ جو سرونگ RNC اور ڈرفٹنگ RNC کے درمیان ہم جس انٹرفیس بیسیکلی دکھایا تھا, اس انٹرفیس کی جو سگنلنگ ہے بیسیکلی وہ ہم اس کے ذریعے پرفارم کرتے ہیں. اس طرح سے نوڈ بی اپلیکیشن پروٹوکول ہے, جن کو ہم NBAP پروٹوکول بھی کہتے ہیں. اٹ بیسیکلی مینٹینز کنٹرول پلین سگنلنگ آن IUB انٹرفیس, اینڈ دس از بیسیکلی ریسپانسبل فار کمیونیکیشن بٹوین نوڈ بی اینڈ یوزر اکوپمنٹ. تو جو پریویس جو تھا وہ تھا SRNC اور DRNC, اور یہ جو پروٹوکول ہے بیسیکلی یوزر اکوپمنٹ اور نوڈ بی کے درمیان جو سگنلنگ ریلیٹڈ فنکشنز ہیں ان کے لیے ہم یوز کرتے ہیں. اس طرح سے ایکسیس لنک کنٹرول اپلیکیشن پروٹوکول ہے, اور یہ بیسیکلی جو ہے وہ ڈیٹا بیریئر سیٹ اپ اور سگنلنگ ان ٹرانسپورٹ کنٹرول پلین ان دا ٹرانسپورٹ نیٹورک لیئر جو ہے. تو اس کے لیے جو ہے ہم جو بیریئر فنکشنز ہیں وہ ہم اس میں پرفارم کرتے ہیں. اور اس میں جو ایک لیئر ALCAP ہے, جو کہ بیسیکلی یوزر کنٹرول یوزر پلین اور کنٹرول پلین ریلیٹڈ جو سگنلنگ ہے ود ان دا ٹرانسپورٹ نیٹورک جو ہے وہ پرفارم کرتے ہیں.
तो इसके अगर हम चैनल डिस्ट्रीब्यूशन देखें तो जिस तरह के आप इस स्लाइड में देख रहे हैं कि इसमें जो है वो सेम लाइक जीएसएम चैनल एक ब्रॉडकास्ट कॉमन कंट्रोल चैनल है जो कि डाउनलिंक चैनल है, इट इज यूज्ड टू ट्रांसमिट द सिस्टम कंट्रोल इन्फॉर्मेशन। फिर कॉमन कंट्रोल चैनल है, ये अपलिंक या डाउनलिंक में यूज होता है। और इस तरह से कॉमन ट्रैफिक चैनल है जो ये डाउनलिंक चैनल है। फिर डेडिकेटेड कंट्रोल चैनल है, अपलिंक या डाउनलिंक चैनल है। इस तरह डेडिकेटेड ट्रैफिक चैनल है, अपलिंक और डाउनलिंक चैनल। और फिर पेजिंग कंट्रोल चैनल जो कि डाउनलिंक चैनल है। तो ये ऑलमोस्ट सेम फंक्शनैलिटी थे जिस तरह के हमने प्रीवियस सिस्टम में हम इनको डिस्कस कर चुके हैं। तो ये था आज के लेक्चर के बारे में। आज के लेक्चर में सबसे पहले हमने जो है वो यूएमटी सिस्टम के इंट्रोडक्शन प्रोवाइड किया कि यूएमटी सिस्टम बेसिकली क्या है, एक थर्ड जनरेशन सिस्टम है दैट प्रोवाइड्स यू हायर डेटा रेट देन ऑल द प्रीवियस सिस्टम। तो ये जो एवोल्यूशन है बेसिकली थर्ड जनरेशन, ये बेस्ड ऑन द प्रीवियस सिस्टम जीएसएम सिस्टम या जीपीआर सिस्टम के बेस पे, यानी कि उनका जो एवोल्यूशनरी पाथ है टुवर्ड्स थर्ड जनरेशन वो यूएमटीएस या वाइड बैंड सीडीएमए सिस्टम है। तो ये जो है सीडीएमए बेस्ड टेक्नोलॉजी है जिसमें कि चैनल की जो बैंडविड्थ है हम 5 मेगाहर्ट्ज़ स्पेसिफाई किया है, और यूजर की सेपरेशन जो है वो बेसिकली हम बाय यूजिंग सम ऑर्थोगोनल कोड्स जो है वो उसके जरिए लाइक इन IS-95 सिस्टम जो है वो सिमिलरली हम इसमें जो है वो ऑर्थोगोनल कोड यूज करते हुए यूजर को सेपरेट या एक्सेस प्रोवाइड करते हैं। इसमें डाटा रेट जो मैक्सिमम पॉसिबल हो सकता है वो मोर देन 384 किलोबिट्स पर सेकंड जो हम इसमें डाटा रेट जो है वो सपोर्टेड कर सकते हैं। तो बेसिकली इस जनरेशन इस नेटवर्क का मकसद यही था कि हम मल्टीमीडिया एप्लीकेशन जो है वो उनको सपोर्ट कर सकें। अब इसमें जो क्वालिटी ऑफ सर्विस, चूंकि हम मल्टीमीडिया एप्लीकेशन की बात कर रहे हैं तो इसमें जो क्वालिटी ऑफ सर्विस के सपोर्ट के लिए जो है वो डिफरेंट क्लासेज जो इसमें डिफाइन की गई। तो पहले जो 2 पैरामीटर जो ये प्रोवाइड करता है कि जिसके जरिए एप्लीकेशन जो है वो क्वालिटी ऑफ सर्विस नेगोशिएट कर सकते हैं सिस्टम के साथ, एक है गारंटीड एंड मैक्सिमम बिट रेट जो कि किलो बिट्स पर सेकंड में जो स्पेसिफाई करते हैं। गारंटीड का मतलब ये कि एप्लीकेशन को कितनी गारंटीड बैंडविड्थ मिल सकती है, और दूसरा ये कि उसके मैक्सिमम डाटा रेट कितना पॉसिबल हो सकता है इन आइडियल कंडीशन के, जब जो है वो लेसर नंबर ऑफ यूजर जो सिस्टम पे जो है वो एक्सेस कर रहे हैं तो उस सूरत में मैक्सिमम डाटा रेट कितना जो है हम सपोर्ट कर सकते हैं। दूसरा ये था कि परमिसिबल डिले, कितना जो है टॉलरेबल डिले जो है वो एप्लीकेशन जो है वो स्पेसिफाई करती है, और उस डिले को आया कि सिस्टम जो है वो सपोर्ट करता है या नहीं करता। और फिर इस तरह से जो है वो मल्टीमीडिया एप्लीकेशन के लिए जिसने जो डिफरेंट क्लासेस डिफाइन की गई थी उसमें था कि कन्वर्सेशनल क्लास थी कि कन्वर्सेशन टाइप ऑफ एप्लीकेशन जिस तरह के वॉइस ओवर आईपी है, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के लिए जो एप्लीकेशन है वो, जबकि इसी तरह से जो है वो 3 और क्लासेस में जो डिफाइन की गई। एक तो उसमें ये था कि बैकग्राउंड क्लास के जिस तरह के फाइल ट्रांसफर पर्पस के लिए हम यूज कर सकते हैं, या जो है वो स्ट्रीमिंग क्लास है जो कि हम कंटिन्यूस और स्मूथ डाटा ट्रांसफर के लिए हम यूज करते हैं जिस तरह के हम जो है वो वीडियो स्ट्रीमिंग एप्लीकेशन है, और इस तरह से ये डिफरेंट क्लासेस में डिफाइन की गई। तो एप्लीकेशन कोई भी क्लास को इसमें यूज करते हुए जो यूज कर सकती है, किसी भी क्लास में जो पैरामीटर्स हैं उसी के हिसाब से जो है वो एप्लीकेशन स्पेसिफाई करती है क्लास, फिर हम उसी को जो है वो उसी के हिसाब से जो सिस्टम आपको क्वालिटी सर्विस जो है वो प्रोवाइड करता है। और इस तरह से जिसका प्रोटोकॉल मॉडल हमने डिस्कस किया या इसके जो रेडियो इंटरफेस जो UTRAN आर्किटेक्चर है बेसिकली हमने उसको डिस्कस किया, उसके जो डिफरेंट इंटरफेसेस थे, इससे जो इंपॉर्टेंट इंटरफेस है एक जेनेरिक इंटरफेस था आयु जो कि डिफरेंट आपके GSM के साथ GPRS के साथ या जो 3G के एंटिटी है उसके साथ जो एक जेनेरिक इंटरफेस जो है वो उसको हमने दिखाया। और फिर उसके बाद एट द एंड हमने इसके जो लॉजिकल चैनल जो कि ऑलमोस्ट सेम लाइक GSM चैनल हैं उनको हमने डिस्कस किया। थैंक यू वेरी मच। See you next lecture. Take care and Allah Hafiz.